प्लॉट वाले मना करते हैं। अभी उनके घर पर नोटिस पहुंचवाया जाएगा डीएम की तरफ से। डीएम की तरफ से नोटिस पहुंचाया जाएगा। सहूलत होगी तो अपना प्लॉट लेने की दूसरों को ले जाओ। जब तक प्लॉटिंग का प्लॉट वाले के मजबूती के साथ उसको खड़ा नहीं किया है। वो जरा किनका मकान है उनसे गई थी कि अपनी प्लॉटिंग करा लो, उन्होंने नहीं कराई। अकेले का आता है किसी और को लेकर लोगों ने गई सब लोगों ने तो क्या बोले थे वो लोग, उन्होंने नहीं कराई, ऐसी सड़क पर गई वो फिर गिर गई। दूसरा वीडियो देखिए हालात कितना खराब है इस बात के। ये मोमिन नगर वार्ड नंबर 55 में आता है। यहाँ की गलियाँ हैं, ऑल वर्ड यहाँ के लोग नरकीय जीवन जीने पर मजबूर हो गए हैं। हिंदुस्तान में यहाँ के लोग नरकीय जीवन जीने पर मजबूर हो गए हैं। किस हालात में जिंदगी बसर कर रहे हैं, यहाँ के हालात देखकर आप तमाम लोग समझ सकते हैं। ये हमारा वार्ड नंबर 55 लगता है और यहाँ की गलियां देखिएगा। और हमारे सांसद अच्छे यादव जी कहते हैं कि विकास की गंगा बह रही है। अगर यही विकास की गंगा है, नरेंद्र मोदी के विकास में और अच्छे यादव के विकास में कोई फर्क नहीं है। दोनों का विकास एक ही है। इन इलाकों को इसलिए अनदेखा कराया रहा है क्योंकि ये मुस्लिम बाहुल्य इलाके हैं। अगर ये यादव बस्ती होती, यादवों की बस्ती होती तो शायद ये इलाका इस हालात में न होता। ये इलाका भी उन इलाकों की तरह होता जहां यादवों की बस्ती जैसे इलाके हैं। लेकिन हम मजबूर हैं, नादान है, ना समझ है, जो अपनी समस्या को दिखाने के लिए हम दिखा तो नहीं सकते, सिर्फ और सिर्फ अपने कुछ लोगों के कहने पर उनको वोट दे सकते हैं। आज माननीय सांसद अच्छे जी जगह जगह दौरा कर रहे हैं, उनका स्वागत हो रहा है। लेकिन मुझे अफसोस उन लोगों के ऊपर है जो अपने घरों में उनका स्वागत तो करा रहे हैं, लेकिन यहाँ के हालात कोई नहीं दिखा रहा कि यहाँ के लोग किस नरकीय जीवन जीने पर मजबूर हो रहे हैं। क्या ये खुशी खुशी रह रहे हैं यहाँ पर? कोई खुशी खुशी रह रहा है? क्या आपको खुशी होती है ऐसे हालात में रहने में? पानी भर रहा है, चलो क्या आपको गुस्सा नहीं आता ऐसे हालात में रहने में? आता है ना गुस्सा। अगर आपके बीच में जनप्रतिनिधि आए, चुना हुआ सांसद आए या विधायक आए, तो आप उसको यहाँ के स्वागत करोगे उसको या यहाँ की समस्या दिखाओगे? अगर जो आपकी समस्या 4 साल से हल न करो, क्या उसको फिर भी स्वागत करोगे? आपके साथ हमेशा छल होता है, जानो। आपके साथ हमेशा छल होता है।